शख्स ने छींक रोकी तो देखो जिस्म का क्या हाल हुआ। एक छींक की रफ्तार 100 से 500 किलोमीटर फी घंटा होती है और ये सांस के निजाम को साफ और खुला रखने के लिए इंसानी जिस्म का एक खुदकार अमल होता है। इसलिए डॉक्टर्स छींक को रोकने से मना करते हैं। लेकिन अगर आपको कभी ये ख्याल आया है तो पहले बर्तानिया के इस आदमी का एक्सरे देख लें जिसने नाक दबाकर छींक रोकने की कोशिश की और सांस की नाली पंक्चर करवा बैठा। डॉक्टर्स के मुताबिक छींकने से निकलने वाली हवा का प्रेशर जब बाहर नहीं निकल पाया तो उसने सारा दबाव गर्दन और सीने पर डाल दिया, जिसकी वजह से उस आदमी के विंड पाइप में सुराख हो गया और अब सांस अंदर बाहर करते वक्त कुछ हवा इसके सीने में ही फंस जाती है। इसलिए जब भी छींक आए कुदरत के उस अमल को रोके मत। और अब समझ आ गई होगी कि मुसलमान छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहते हैं। तो फिर बताओ दूसरा मुसलमान उसे सुनकर क्या कहे।